पर्वत है। इस शहर में एक भुक्का पपी भी था। सदा हिंता ना बोल सकता था, ना समझा सकता था। ये राजा आता है, आगे आता है। पर उसने भीख नहीं चुनी। उसने फैसला किया, काम करेगा। पर इरादा बहुत बड़ा था। ज्ञान से हर रहा है, पर वो रुका नहीं। उसने ईमानदारी से पैसा दिया,